हेलो फ्रेंड्स, शिक्षा सेवा में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको पता होगा कुछ दिन पहले एनटीपीसी सीबीटी 2 का आंसर किया है और कुछ दिन बाद आपका टाइपिंग होने वाला है, या ऐसे बहुत सारे एग्जाम है जिसमें आपको टाइपिंग देनी होती है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि टाइपिंग स्पीड आपको कैसे बढ़ानी है। फ्रेंड्स, ये खासकर उन लोगों के लिए वीडियो बनाया गया है जिन्हें पता है कि कौन से फिंगर से कौन से कीज को प्रेस करना है, बस उन्हें स्पीड नहीं आ रही है। तो ये वीडियो उन्हीं लोग के लिए है। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट को बी और वाई प्रेस करने में प्रॉब्लम होता है, क्योंकि यहाँ पे एफ वाले इंडेक्स फिंगर से बी को प्रेस करना होता है और जे वाले इंडेक्स फिंगर से वाई को प्रेस करना होता है, जिन्हें उन्हें थोड़ा टाइम लग जाता है, जिसके कारण उन्हें स्पीड नहीं आती है। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट को डी और के में कंफ्यूजन रहता है, किस फिंगर से कौन से कीज को प्रेस करना है। ठीक है फ्रेंड्स, या बहुत सारे कैंडिडेट को आई और ई में थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद बहुत कम समय में आप अपनी स्पीड को बढ़ा पाएंगे। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके पास टाइपिंग मास्टर नहीं है तो आप टाइपिंग मास्टर को इंस्टॉल कर लीजिए। फ्रेंड्स, इसका फ्री वर्जन भी आता है, तो आप फ्री वर्जन या क्रैक वर्जन इंस्टॉल कर लीजिए। इससे आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। और आज हम लोग टाइपिंग मास्टर के ही एक कोर्स जिसका नाम है स्पीड बिल्डिंग कोर्स, उसी के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, जब आप टाइपिंग मास्टर ओपन कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे है टच टाइपिंग कोर्स, जिसमें आप टाइपिंग कोर्स कर सकते हैं। पर आपको स्पीड बढ़ानी है तो फ्रेंड्स, स्पीड बढ़ाने के लिए भी यहाँ पे चेंज कोर्स पे जाइएगा। चेंज कोर्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे है स्पीड बिल्डिंग कोर्स। तो स्पीड बिल्डिंग कोर्स में आपका टोटल 6 लेसन है, तो इससे आप अपनी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें हम लोग देखते हैं किस लेसन में हमें कौन से चीज के बारे में बताया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें देखिए टोटल 6 लेसन है, जिसमें पहला है फोकस ऑन होम रोज, दूसरा है फोकस ऑन द इंडेक्स फिंगर कीज, तीसरा है फोकस ऑन द मिडिल फिंगर कीज, चौथा है फोकस ऑन द रिंग फिंगर कीज और पांचवा है फोकस ऑन द लिटिल फिंगर कीज। तो फ्रेंड्स, जब ये आपका टोटल फिंगर का प्रैक्टिस हो जाएगा, तो फ्रेंड्स अगर इसका आप सही से कम 10 दिन प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो आपका अगर स्पीड 10 है तो जाहिर सी बात है 10 दिन में 20 हो जाएगा। और अगर आपका 15 से 20 है तो जरूर 30 से 35 हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप टाइपिंग मास्टर के स्पीड बिल्डिंग कोर्स का जितने भी लेसन है इसको आप कंप्लीट जरूर कीजिएगा। और अगर आपको टाइपिंग मास्टर को इंस्टॉल करने में कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, वहां से हम आपको कुछ ना कुछ जरूर मदद करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग देखते हैं, जिसमें पहला लेसन है फोकस ऑन द होम रोज। तो फ्रेंड्स, होम रोज में ज़्यादा किसी को प्रॉब्लम नहीं आता है, खास करके प्रॉब्लम आता है डी और के में। तो आप इस लेसन को ही कंप्लीट कर लीजिएगा। उसके बाद दूसरा है फोकस ऑन द इंडेक्स फिंगर कीज। तो फ्रेंड्स, इस लेसन में आपको इंडेक्स फिंगर से जितने भी कीज प्रेस होते हैं, चाहे वो टॉप रो का हो या बॉटम रो का हो, उसमें जितने भी इंडेक्स फिंगर से प्रेस होने वाले कीज हैं, उसी पे ये टोटल कोर्स है। तीसरा है फोकस ऑन द मिडिल फिंगर कीज। फ्रेंड्स, मिडिल फिंगर की से जितने भी प्रेस होने वाले कीज हैं होम रोज को छोड़कर, क्योंकि फर्स्ट लेसन ही होम रो पे फोकस किया गया है, तो उसको छोड़कर है। तो ये लेसन 3 मिडिल फिंगर से जितने भी कीज प्रेस होने वाले हैं उसके लिए है। चौथा है फोकस ऑन द रिंग फिंगर कीज। तो रिंग फिंगर की से जितने भी कीज प्रेस होते हैं उस पे टोटल चैप्टर है, जैसे WXO। और उसके बाद इसे खास करके उसी वर्ड को शामिल किया गया है जिसमें WXO का रिपीटेशन हो, जिससे आपका उस कीज पे प्रैक्टिस बनेगा, और प्रैक्टिस बनेगा तो आपका स्पीड बढ़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, पांचवा है फोकस ऑन द लिटिल फिंगर की, जैसे QZP या उससे बनने वाले फ्रेज यानी वर्ड। ठीक है फ्रेंड, तो ये टोटल लेसन लिटिल फिंगर से प्रेस होने वाले जितने भी कीज हैं उसी पे फोकस किया गया है। और लेसन 6 में है कॉमन वर्ड्स। फ्रेंड्स, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हमेशा यूज होते हैं, तो इसमें उसको शामिल किया गया है। लेसन 6 में भी आपका टोटल 5 लेसन है। तो फ्रेंड्स, आप इस स्पीड बिल्डिंग कोर्स को जरूर पूरा कीजिएगा अगर आपका स्पीड नहीं बन रहा है। इससे आपका कम समय में स्पीड जल्दी बनेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, हम लोग मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।